जी वालेकुम अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ आज का विलाग करते हैं शुरू में हूँ आपका मेजबान नजमुल हुसैन और आप देख रहे हैं चैनल कश्मीर की आवाज़ और कश्मीर की आवाज़ आज जेलम मदीना क़िला रोखतास पे पहुँची है और किला रोखतास के हवाले से आपने सुना होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा मकबूल तरीन मशहूर तरीन किला है और इसमें जो बहुत ज़्यादा जो टूरिस्ट है वो यहाँ का रुख करते हैं और यहाँ पर आके इसको देखते हैं क्योंकि ये जो किला है अभी तकरीबन इतना ज़्यादा मनहदम नहीं हुआ अदर क़िला के आ, अगर देखा जाए उनको तो इसकी काफ़ी सारी जो आ, मतलब इस क़िले की जो चीज़ें हैं वो मौजूद हैं और अभी कायम दायम हैं और लोग यहाँ का रुख इसलिए करते हैं कि उनको वो देख सकें और पुरानी जो सकाफ़त है जो वरसा है हमारा उसके हवाले से वो इस पर रिसर्च कर सकें तो स्टूडेंट्स हो गए कॉलेज़ के और स्कूल्स के वो यहाँ का रुख करते हैं इसके अलावा जो अब ईद वगैरह के मौके पे लोग जो यहाँ पर वीकेंड मनाने के लिए या यहाँ पे घूमने फिरने के लिए आते हैं तो मुख्तलिफ़ हवाले से मुख्तलिफ चीज़ों की आगही के हवाले से लोग यहाँ पर मलूम लेने के लिए आते हैं इसके अलावा को देखने के लिए आते हैं तो मैंने भी आज सोचा कि मैं आज ये किला रुखतास के हवाले से एक खसूस वीडियो तैयार करूँ तो मैं आज यहाँ पर हाज़िर हुआ और मैंने ये यहाँ पर वीडियो बनाई और आप लोगों के लिए ये सारा ब्लॉग तरतीब दिया तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे आपने ब्लॉग की तरफ तो सबसे पहले ये बताता चलूँ कि ये जो किला है ये सन सोलह सौ ईस्वी में ये तमीर हुआ और इस किला की जो टोटल रकबा है वो तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि कई एकड़ पर मुझे थे मैं इसका मुझे जो जो पूरा अंदाज़ा नहीं है कि कितने एकड़ पे ये पूरा मौजूद है लेकिन ये बहुत ही बड़ा किला है और यकीन बने कि मैंने इसकी कवरेज की हुई है आगे आप देखेंगे मैं आपको सारा दिखाऊंगा तो ये बहुत ही जो है वसी हाथ तक ये फैला हुआ है और ये तकरीबन ये समझ सकते हैं कि इसमें एक पूरा शहर आबाद हो सकता है और किसी जमाने में बेबी भी यहाँ पर कुछ शहर भी आबाद हुआ हो तो दोस्तों इस हवाले से ये बड़ा तारीख किला है और मैंने यहाँ का विजिट किया और यहाँ पे इसकी सारी कवरेज की है और ये सूबा पंजाब और जेलम दीना में ये मौजूद है दीना आप आएं दीने तो पे आप जब आएँ दिनें तो यहाँ पर आप आएँगे तो आपको पता चलेगा कि किला रोहतास यहाँ पर मौजूद है और लोगों के जिक्र में यही बात आती है कि क़िला रोहतास क्योंकि मशहूर तरीन जगह है यहाँ की तो उसके बाद उसके बाद मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ का जो मशहूर तरीन इसका जो गेट है वो काबली गेट है काबली गेट के हवाले से भी काफ़ी ये मशहूर है जो क़िलखतास और इसकी जो मतलब इस पर बहुत ज़्यादा लोगों ने मतलब जो उस वक्त के लोग थे वो जो बादशाह थे उन्होंने कब्जा करने की कोशिश की लेकिन वो नाकाम रहे क्योंकि इसकी जो बनावट है इस हवाले से ये ऐसे तरीके से इसको बनाया गया था कि किसी भी तरफ से इस पर अटैक नहीं हो सकता था उस वक्त के जो यहाँ के महाराजा थे वो बिल्कुल भी इस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करते थे कि इसकी सिक्योरिटी किसी तरह से ए, मतलब कमज़ोर पड़े और उन्होंने बहुत ज़्यादा यहाँ पे बंदोबस्त किया हुआ है जगह जगह पे उन्होंने जो है वो डिफेंस सिस्टम बनाया हुआ है यहाँ का तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा इनशाला आप देखेंगे तो बढ़ते हैं हम आगे वीडियो की तरफ और आपको मैं दिखा रहा हूँ ये है मनाजिर और ये देख सकते हैं आप ये दोस्तों तो इसका मैं आपको पूरा अंदर से व्यू करवाता हूँ और आप देखेंगे कि यहाँ का जो नज़ारा है अंदर का और किस तरह का ये किसी ज़माने में एक कौवा था और इसकी जो सीढ़ियाँ हैं आई थिंक लगभग लगभग ये तकरीबन डेढ़ सौ सीढ़ी होगी जो हम यहाँ से नीचे उतर के जाते हैं तो बड़ा ही ज़बरदस्त व्यू है यहाँ का और जैसे जैसे नीचे उतरता है बंदा तो आपको ठंड महसूस होती है और क्योंकि काफ़ी गहराई में ये कुवा मौजूद है और आप जब नीचे जाते हैं तो वहाँ पे आपको ठंड महसूस होती है और बहुत ही अच्छा फील होता है और हम नीचे उतर रहे हैं और आपको ये पूरा व्यू दिखाऊंगा कि यहाँ पे कितना पानी मौजूद है और किस हालत में मौजूद है तो आपके सामने ये सारे मनाजर पेश कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं ये नौजवान नीचे उतर रहे हैं और कुछ जो है वो देख के आ रहे हैं तो काफ़ी एक्साइटमेंट है और चूँकि ईद का दिन है आज ईद का तीसरा दिन है आपको बताता चलूँ और यहाँ पे नौजवान घूमने फिरने फिरने के लिए आए हैं तो ये मैं आपको अंदर का व्यू करवा रहा हूँ ये देख सकते हैं अंदर की हालत माशाल्लाह से और जिस तरह से हालत है अंदर की मैं क्या कह सकता हूँ लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि यार प्लीज़ काइंडली सफाई का ख्याल रखा करें और सफाई सुथराई जो है वो लाजमी है हमारा दीन भी यही कहता है कि साफ सुथरे रहा करो अल्लाह ताला को भी साफ सुथरे रहना पसंद है और ये जो कूड़ा का होता है इसको काइंडली डस्टबिन वगैरह में फेंक दिया करें या फिर अपने साथ शापर लेके जाया करें और उसमें वो सारा जमा करके बाद में जब आप बाहर आएँ तो डस्टबिन में ये फेंक दिया करें ये काइंडली आप प्लीज़ इस पर तवज्जो दीजिएगा और मैं इसके ज़रिए ही आपको पैगाम दे सकता हूँ कि आप जो हमारा ये वरसा होता है जो हमारी सकाफत होती है उसका ख्याल करें और सफाई और सुथराई लाजमी रखें ऐसी जगहों पर जहाँ पर लोग बाहर से मालिक से भी आते हैं और हमारी जब वो देखते हैं सफाई सुथराई के मामले में तो हमारी इज़्ज़त में भी इजाफा होता है और हमारे मुल्क की अजमत में भी इजाफा होता है तो एक मैसेज आप नौजवानों के लिए कि सफाई सुथराई का ख्याल रखा करें अच्छा ये बाहर से मैंने आपको बताया था कि मैं आपको सारा इसका डिफेंस सिस्टम भी बताऊंगा और ये सारी है ये कवरेज मैं कर रहा हूँ आप देख सकते हैं तो ये है चारों तरफ से आप देख सकते हैं इस कला को और इस ये आप देख सकते हैं कि चारों तरफ से इसके जो सिक्योरिटी सिस्टम है ये अब दिखा रहा हूँ मैं आपको कि इसके ऊपर जो बनी हुई है आपको दीवार से नज़र आ रही होगी तो ये जो होता था इसका डिफेंस सिस्टम था ठीक है तो इसके ज़रिए से जो वहाँ पे उनके जो सिपाही होते थे वो वहाँ पे मौजूद होते थे और यहाँ पे वो ने सारी चीज़ को देख रहे होते थे कि कई फोर्स जो है कोई फौज जाके हमला तो नहीं कर देगी तो इस हवाले से जो महाराजा है उसने बड़ा ही तो उसने बड़ा ही ज़बरदस्त डिफेंस सिस्टम तरतीब दिया और इस तरह से उसने ये चार दीवारी बनाई ताकि जो भी फ़ोर्स हमला करने की कोशिश करे उसका वक्त उन्हें पता चल जाए और उनके जो सिपाही है वो जो वहाँ से उसको डिफेंस कर सके क्योंकि उन्होंने यहाँ पर जो है अपनी तोपे वगैरह लगाई होती थी जी दोस्तों तो इसी के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म हुआ चाहता है और प्रोग्राम के एंड पे मैं आपसे ये कहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन पे क्लिक कर दें और लाइक कर दें और अच्छे से कमेंट्स कर दें ताकि आने वाली जो भी नई वीडियोस होंगी वो आपको बार, बार मिल सकें और इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा अल्लाह हाफिज़ अल्लाह नेकबा